सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਚਾਰ ਵਿੱਚ। ਦੋਸਤੋ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਪੰਛੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਬਹੁਤ ਅਜੀਬ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪੰਛੀ ਉਹ ਇੰਨਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰ ਦੇਵੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਵੋ ਕਿ ਐਵੇਂ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਪੰਛੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਚਲੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਪੰਛੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ कैसोवरी। ਕੁਝ ਲੋਕ ਇਸ ਨੂੰ खूनी पंछी भी आखते हैं। कहते हैं कि जेकर यह पंछी किसी के पीछे पै जाए तो उसका बचना नामुमकिन है। इसका नाम गिनीज बुक में भी शामिल है। कैसोवरी बहुत ही खतरनाक ते जानलेवा पंछी है जो आस्ट्रेलिया ते न्यू गुआना में मिलता है। बेशक कैसोवरी कहण नूं तां एक पंछी है पर यह उड़ नहीं सकता, फिर भी इस विच एक खासियत है कि यह पानी में बहुत चंगी तरह तैर सकता है। पूरी दुनिया में शतुरमुर्ग ते ईमू तो बाद कैसोवरी सब तो वड्डा तीजा पंछी है। कैसोवरी के पैर बहुत ही मजबूत होंदे ने, जिस कारण यह 50 किलोमीटर घंटे की रफ्तार नाल दौड़ते हैं ते 1.5 मीटर उच्चे उड़ सकते हैं। इसकी खुराक विच फल फुल डड्डू चूहे ते मच्छियां शामिल ने। कैसोवरी सेब ते अंब वर्गे फलों नूं एक वार च ही पूरी तरह निगल जाते हैं। कैसोवरी का भार 60 किलो ते लंबाई 1.5 या 2 मीटर तक होंदी है। कैसोवरी के पैर दीयां 3 ਉਂਗਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ने जो मिट्टी पुट्टण का काम करदियां ने। मादा कैसोवरी नर नालों वड्डी हुंदी है ते चटकीले रंग दी हुंदी है, जिन्हां दे सिर ते एक मुकुट हुंदा है ते दौड़दे समय ये अपने सिर नूं झुका के दौड़दे ने। ਇਹ एक समय विच 3 ਤੋਂ 5 आंडे दिंदी है जो कि 10 सेंटीमीटर तक वड्डे हो सकते हैं, जिन्हां दा रंग हरा जां नीला हुंदा है। कहंदे ने कि मादा कैसोवरी अपने आंडिਆਂ ਦੀ बिल्कुल भी परवाह नहीं करती। आंडिਆਂ ਦੀ रखवाली ते साਂਭ संभाल ਦਾ ਕੰਮ नर पंछी ਦਾ ਹੁੰਦਾ है। ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਆਂਡਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਾਦਾ ਕੈਸੋਵਰੀ ਲਗਭਗ 9 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਕੈਸੋਵਰੀ ਦੀ ਦੇਖਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੇਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਤੇਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਲਗਭਗ 1 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰੋਂ ਹੀ ਸੁਣੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਕੈਸੋਵਰੀ ਦੇ ਪੰਜੇ ਲਗਭਗ 5 ਇੰਚ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਚਾਕੂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੰਮੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਿੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਕੈਸੋਵਰੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੂੰ बहुत ही जल्दी चीर फाड़ देंदे ने। इस पंछी नूं 2007 विच गिनीज बुक वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड विच दुनिया का सब तो वध खतरनाक पंछी घोषित कर दिता गया। कैसोवरी हुण तक बहुत सारे लोगों नूं मौत के घाट उतार चुका है ते कईयां नूं गंभीर जख्मी कर चुका है। यह इन्ना खतरनाक ते ताकतवर पंछी है जो अपने शिकार ते हमला करते समय इक्को वेरे सारी खल उधेड़ के मांस बाहर कढ़ दिंदा है। कैसोवरी पंछी इन्ना गुस्सैल है कि जेकर इसनूं खाना ना मिले तो यह दूजे पंछियों के बच्चों नूं खाना शुरू कर दिंदा है। यह पंछी इन्ने लड़ाके सुभाਅ दे हुंदे ने कि आपस में ही लड़ पैंदे ने ते कमज़ोर कैसोवरी नूं अपनी जान तो हथ धोने पैंदे ने। जिस भी खेतर विच ये पंछी पाए जाते हैं उत्थे जाण वाले सैलानियां नूं इस तों बचण लई खास हदायतां दित्तियां जांदियां ने। वैसे तो यह पंछी आम तौर पर हमला नहीं करते, पर जेकर इन्हां नूं उकसाया जाए तो यह मिनटां सकिंटां विच किसी नूं भी मार सकते हैं। यह सी दुनिया का सब तो वध खतरनाक पंछी कैसोवरी। तुहानूं कैसोवरी पंछी बारे जान के किवें दा लगा कॉमेंट बॉक्स में जरूर दसना। जे वीडियो पसंद आई होवे तां लाइक ते शेयर भी कर देना ते चैनल नूं सबसक्राइब कर देना ताकि तुहानूं एवें दियां नॉलेजफुल वीडियोज़ हमेशा मिलदियां रहण। अपना कीमती समा देण लई धन्नवाद।